किसी के पीछे इतना मत भागो कि तुम खुद को ही भूल जाओ मित्र। जो तुम्हारी कद्र न करे उससे दूरी बना लेना ही उचित है। प्रेम आदर मांगता है, समझौता नहीं। जो तुम्हें खोने से नहीं डरा उसके लिए रुकना व्यर्थ है। जहां बार बार सफाई देनी पड़े वहां प्रेम नहीं होता। अपनी शांति के लिए कुछ लोगों को छोड़ना जरूरी है। तुम अनमोल हो, अपनी कीमत दूसरों से मत पूछो। मुस्कुराओ और अपनी खामोशी से उन्हें जवाब दो।